Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber. दोस्तों यहाँ पर कैनन का 2900 मॉडल का प्रिंटर है। इस प्रिंटर में इस तरह से यहाँ पर ये सुनिए, इस तरह से आवाज़ यहाँ पर दे रहा है। ठीक है, तो इस तरह का आवाज़ क्यों दे रहा है और इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करते हैं, यहाँ पर देखिए मैं पेपर डाल के भी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए थोड़ी सी आवाज़ मिल गई और यहाँ पर मैं पेपर निकालने के बाद यहाँ पर मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ किस तरह का देता है। ये देखिए यहाँ पर ज़्यादा सी आवाज़ दे रहा है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह का आवाज़ यहाँ पर देने से यहाँ पर क्या प्रॉब्लम होता है और इसका सोल्यूशन मैं फटाफट करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखिए हमारा प्रिंटर है और इसका जितने भी वायर से मैं सब डिस्कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर के थ्रू से फटाफट से मैं यहाँ पर जितने भी स्क्रू है सभी को खोलता हूँ और उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं आपको देखते रहें, वीडियो में बने रहना। ठीक है, एक एक करके मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से इसको सॉल्व करते हैं इस वीडियो को। ठीक है, इस प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करते हैं आप सभी को दिखाऊंगा। दोस्तों, इस तरह का आवाज़ यहाँ पर देने से यहाँ पर क्या प्रॉब्लम होता है और इसका सोल्यूशन मैं फटाफट करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखिए हमारा प्रिंटर है और इसका जितने भी वायर से मैं सब डिस्कनेक्ट करता हूँ और यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर के थ्रू से फटाफट से मैं यहाँ पर जितने भी स्क्रू है सभी को खोलता हूँ और उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं आपको देखते रहना, वीडियो में बने रहना। ठीक है, एक एक करके मैं आपको सिखाऊंगा किस तरह से इसको सॉल्व करते हैं इस वीडियो को। ठीक है, इस प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करते हैं आप सभी को दिखाऊंगा। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं फटाफट सब कुछ खोल दिया और खोलने के बाद यहाँ पर हमको क्या करना होगा कि यहाँ पर बैक साइड वाला जो पेपर पिकअप करने का जो हिस्सा होता है उसको हम निकालना होगा। ठीक है, यहाँ पर जिसमें यहाँ पर पेपर ट्रांसफर भी लगा होता है और उसी में हमारा स्वेलिंग यूनिट होता है और उसी में हमारा 2 गियर होता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर 2 गियर से मध्य से एक गियर को जब हम रिप्लेस करेंगे तो प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं देखता हूँ कौन सा गियर चेंज करना है इसमें। ठीक है, यहाँ पर हमारा ये ओपन हो रहा है। यहाँ पे मैंने जब जितने भी स्क्रू है सब कुछ खोल दिया और उसके बाद यहाँ पर हमारा जो सेंसर होता है पेपर सेंसर उसको भी मैंने निकाल दिया और इस हिस्से को पूरी तरह से मैं निकालूंगा। ठीक है, और निकालेगा हो ये वाला गियर होता है। यहाँ पे 2 गियर होता है। ठीक है, एक डबल लेयर वाला एक सिंगल लेयर। तो इसमें प्रॉब्लम होने के बाद भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है, लेकिन इसमें मैं देखता हूँ इसमें क्या एरर है अभी। ठीक है, क्यों इसमें प्रॉब्लम आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है आपको देखने मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मैं फटाफट से खोलता हूँ मैं यहाँ पे और खोलने के बाद ये वाला हिस्से को बाहर वाला बैक वाला हिस्से को निकाल दूंगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये वाला हिस्सा पूरा का पूरा ये निकल जाएगा। ठीक है, इसको मैं निकालता हूँ, थोड़ी धीरे धीरे खींचता हूँ। ठीक है,
ये जितने भी स्क्रू है सबको निकालना होगा और यहाँ पर ये वाला हिस्से को भी निकालना होगा। ठीक है, ये देखिए, ये ठीक है, ये देखिए, ये वाला हिस्सा निकाल दिया। और ये वाला हिस्सा निकालने के बाद यहाँ पर मैं क्या करता हूँ आपको देखते हैं। ठीक है, ये देखिए, ये वाला गियर के वजह से, ये दो गियर के वजह से इस तरह का प्रॉब्लम आता है। और ये दो गियर चेंज करना भी हो सकता है। अभी इसमें ये वाला जो मैं पकड़ रहा हूँ वो वाला गियर चेंज करना पड़ रहा है। ठीक है, इसी का प्रॉब्लम है, इसलिए मैं इसको निकालूंगा और इसको भी चेंज करता हूँ और उसके बाद आपको दिखाऊंगा यहाँ पे किस तरह का होता है। ठीक है, ये देखिए, यहाँ पे इस तरह का गियर होता है। यहाँ पर फटाफट से ये वाला गियर में डालूंगा यहाँ पे। ठीक है, और उसके बाद हम यहाँ पर जो भी है होता है आपको दिखाएंगे। ठीक है, यहाँ पर एक स्प्रिंग भी होता है। यहाँ पे भी जितने भी गियर्स है सभी में थोड़ी थोड़ी देर के समय यहाँ पर ऑयल लगाता हूँ। और ऑयल लगाने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा मूवमेंट, जो गियर्स का मूवमेंट है और उसमें यहाँ पर बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा। तो ये देखिए, ये मेरे सामने एक गियर है, जो गियर इसी का है और मैं यहाँ पर दूसरा गियर यहाँ पर रिप्लेस कर रहा हूँ। ठीक है, इस गियर को रिप्लेस करना होगा। ठीक।
दोस्तों यहाँ पर मैं अभी इतने ही में मैं टेस्ट करूँगा क्या यहाँ पर इसका रिजल्ट दिखाता है, और आपको भी मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर किस तरह का ये प्रॉब्लम दिखाता है कि नहीं दिखाता है, और इतने में प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पर ये देखिए, और यहाँ पर पावर को लगाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर देखिए, इस तरह से हमारा प्रिंटर का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। ठीक है, देखिए अब मैं पेपर डालता हूँ। यहाँ पर पेपर डालने से यहाँ पर क्या होता है, और पेपर डालने के बाद फिर यहाँ पर पता चल जाएगा। ये देखिए इस तरह से दोस्तों हमारा पेपर होना चाहिए, और यहाँ पर कोई भी यहाँ पर डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये देखिए। तो दोस्तों इस तरह से आपका प्रॉब्लम सॉल्व करना होगा। आज के लिए इतने, हम फिर से नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।